हेलो फ्रेंड। आज मैं आपको बताता हूँ वेंटिलेटर का सच क्या होता है। आईसीयू में जब पेशेंट को वेंटिलेटर पे लिया जाता है तो इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं होता कि पेशेंट लास्ट स्टेज में है। वेंटिलेटर का काम होता है लंग्स को रेस्ट देना जब पेशेंट खुद से सांस नहीं ले पाता। क्रिटिकल पेशेंट में जैसे सीवियर इन्फेक्शन, सेप्सिस, न्यूमोनाइटिस, नमूनिया, लो ईएफ, हार्ट की पंपिंग स्लो, ब्रेडिकार्डिया, हार्ट फेलियर, हेड इंजरी या फिर अनकॉन्शियसनेस जैसे केसेस में बॉडी को नॉर्मल से ज्यादा ऑक्सीजन चाहिए होती है। वेंटिलेटर ऑक्सीजन लेवल, प्रेशर और ब्रीथिंग को कंट्रोल करता है ताकि हार्ट, ब्रेन और किडनी को प्रॉपर ऑक्सीजन मिलती रहे। ये ऑर्गन्स को बचाने के लिए होता है, हार मानने के लिए नहीं। वेंटिलेटर फेलियर का साइन नहीं होता, ट्रीटमेंट का हिस्सा होता है। ये वीडियो सिर्फ मेडिकल अवेयरनेस के लिए है। किसी भी ट्रीटमेंट से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। इस वीडियो को शेयर करें ताकि लोगों के दिल से वेंटिलेटर का डर निकल जाए। थैंक यू।